दोस्तों ये होंडा की वरना 1.6। तो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम है, मैं आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं कार बिल्कुल स्टार्ट है। तो इसमें बहुत ज़्यादा ऐसे स्टीयरिंग काटने में नॉइज़ है, यहाँ से सुनाते हैं हम, आप लोग सुन सकते हैं। तो इसी फॉल्ट में आई है गाड़ी मेरे पास। तो दोस्तों इसको अपन ने इसका स्टीयरिंग कॉलम जो है मोटर इसकी रिपेयर करेंगे। किस तरह से रिपेयर करते हैं दोस्तों, तो फाइनली अपन ने EPS निकाल लिया बाहर, और इसकी जो आवाज़ है इसको अपन अब रिपेयर करके देखते हैं किस तरह से रिपेयर होता है, क्या इसमें प्रॉब्लम है। तो आइए इसको लाते हैं वहाँ पे, उठा लो। दोस्तों देख सकते हैं अपन ने इसको पूरा खोल दिया है, और यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी पानी आया है। ये गाड़ी दरअसल कस्टमर बताता है कि पानी में डूब गई थी। तो ये मोटर इसकी खोल दिया है, इस तरह की निकली है, और ये यहाँ पानी लोग घुमाते हैं तो नॉइस मिलेगी आपको, घुमाना यही आवाज़ थी वो, है ना। देख सकते हैं दोस्तों ये बिल्कुल ऐसा निकला है, बिल्कुल पानी इसके अंदर भर गया। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था ना कि ये पानी में डूब गई थी गाड़ी, तो जब से इसमें प्रॉब्लम आई है इस तरीके से निकला है। ये को घुमाना, ये बेयरिंग बिल्कुल जाम हो गया है, ये आवाज़ कर रहा है, कस के घुमा ये, और ये बेयरिंग बिल्कुल जाम हो गया। ठीक है दोस्तों, उसको अपन रिप्लेस करते हैं बेयरिंगों को, और देखते हैं अपना काम सक्सेस हुआ है या नहीं हुआ है। फाइनली इसको अपन पूरा बना रहे हैं। का EPS मॉड्यूल पड़ा हुआ है, मोटर पड़ी है, ये पूरा कॉलम है। फिर डस्टर का इंजन का भी काम चल रहा है यहाँ पे। तो फाइनली अपन ने इसको सर्विस करके वो क्लीन करके एक एक पार्ट को ले लिया है, और इसके ये पुराने बेयरिंग जो बिल्कुल बेकार हो गए, तो जाम हो गया है, आप लोग देख सकते हैं। और ये भी बेयरिंग बिल्कुल बेकार हो गया, आवाज़ कर रहा है। तो अपन ने जी SKF का एक बेयरिंग लिया है, और एक NBC का, है ना, दोनों जेन्युइन ही बेयरिंग है। तो फाइनली इसकी फिटिंग करेंगे अपन, है ना। इसकी नॉइज़ की शिकायत में अपन ने इसको खोल रखा, तो अपन ने फाइनली मेरे को क्लीन कर लिया, और आपको दिखा देते हैं। जिसका EPS मॉड्यूल है, ये मोटर है ना, के थ्रू इसमें मोटर लगी होती है। ये अपना पूरा ब्रैकेट है, जिसके ऊपर लॉक सेट और जितनी भी चीज़ें लगती हैं इसी के ऊपर लगती हैं, कॉम्बिनेशन स्विच। दोस्तों देख सकते हैं, अलग करना हाथ। फाइनली कंप्लीट हो गया, इसको सुबह फिट करेंगे अपन। घुमा, 1 मिनट, आवाज़ सुना रही, घुमा। देख सकते हैं कोई भी आवाज़ नहीं है दोस्तों, देख सकते हैं। फाइनली इसको अपन ने फिट कर दिया, किसी तरह की कोई आवाज़ नहीं है, जैसी कि आवाज़ आपको सुनाए थे हमने। अंदर रैक की आवाज़ है, रैक भी कटा है, क्योंकि मैंने बताया था ना, जो पानी पूरी खा गई थी गाड़ी, बहुत ज़्यादा आवाज़। ये मैं हिला रहा हूँ, रैक की आवाज़ आप सुन सकते हैं। रैक भी ख़राब, इसका रैक भी अपन रिप्लेस करेंगे। तो फाइनली इसको कंप्लीट करेंगे अपन, और उसके बाद में इसको चला के भी देखेंगे अपन।